अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल है भाईजान? ठीक हैं? उम्मीद करते हैं सब भाई खैरियत से होंगे। तो ज़रा मैं मसरूफ़ था, 1-2 दिन हो गए मसरूफ़ था काफ़ी, तो वीडियो नहीं बना सका मैं ज़रा। तो आज मैं ये मेरे माशाल्लाह से मैंने ये बच्चे हैं जो से अगली छत पे छोड़ने हैं तैयार करने के लिए। माशाल्लाह आज ये बाहर आए हैं सारे, इनको धूप शूप लगवा रहा हूँ ताकि यह है कि ज़रा से धूप शूप लग जाए, क्योंकि ये का ऊंचे ऊंचे खाने हैं जो से उनमें धूप नहीं जाती ना अंदर, तो इसलिए आज बाहर धूप लगवाई है इनको। तो साथ में बाहर सफाई भी करनी है, कल जुम्मा है इंशाल्लाह, कल सफाई करूँगा क्योंकि बहुत गंदगी हुई है, बारिश भी नहीं हुई। तो ये है कि आज इनका शौक करवाते हैं आपके बच्चों का। माशाल्लाह से इनमें से 7-8 बच्चे हैं जो तो माशाल्लाह तैयार हो गए हैं बिल्कुल, ठीक है ना, बिल्कुल उड़ने के लिए तैयार हैं। पार पुरजाओं का ठीक है, कोई एक एक कली का, कोई 2-2 कली का हो गया है। तो बाकी जो है ना अभी छोटे हैं ज़रा से ना, तकरीबन हफ्ते तक ये भी माशाल्लाह से ना सही उड़ने लग पड़ेंगे, अपना आप संभाल लेंगे। अभी वैसे ये वाले जो बच्चे हैं ना मेरे माशाल्लाह से ये दाना शाना खा पी रहे हैं ख़ुद से, ठीक है ना। तो ये अगर डाइयाँ शाइयाँ मार रहे हैं, उड़ रहे हैं, तो अभी उसना प्रॉपर नहीं उड़े। तो ये है कि अभी मैंने ये सारे माशाल्लाह से भेजने हैं दूसरी छत पर ना भेजने हैं। तो आगे इंशाल्लाह ताला मैंने गर्मी का शौक़ करना है वहाँ से। तो मौसम भी ठंडा था, ज़रा बारिशें नहीं हो रही थी, इसलिए मैंने ये रोके हुए थे यहाँ पर। तो ये बस इंशाल्लाह ताला हफ्ते तक तैयार हो जाएंगे, तो इनको इंशाल्लाह ताला मैं ना दूसरी छत पे भेज दूँगा। तो ये चले आए, ये देखें जी माशाल्लाह से ये 4 ऊपर बैठे हुए हैं, ये 2-3 नीचे बैठे हुए हैं जो अपना अपना संभाल लें, अपना आप उन्होंने संभाल लिया। तो इनका शौक़ करवा दूँगा आपको इन बच्चों का, माशाल्लाह से अपने बच्चों का मैं ये। तो चले आए, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करते, तो पहले मैं शौक़ करवाता हूँ, कहाँ से शुरू करें। चले आए, पहले जो उड़ सकते हैं सही उनका शौक़ करते हैं। ये जी अभी सबसे पहले मैं फ़िरोज़पुरी बच्चा ले आता हूँ। ये फ़िरोज़पुरी है मेरा माशाल्लाह से घर का, सब माशाल्लाह से मेरे घर के बच्चे हैं, ब्रीडर हैं माशाल्लाह, इनके माँ बाप भी मेरे घर के हैं। तो ये इनकी आइज़ है जी। काफ़ी सारे कबूतर हैं जिन्होंने आइज़ साफ़ की हुई है, काफ़ी सारे हैं जिन्होंने आइज़ साफ़ अभी नहीं की। ये देख सकते हैं, कैमरे को मैं ऐसे जूम करता हूँ, दिखाता हूँ आपको कि इन्होंने आंखें साफ़ की हैं, यानी कि ये देख रहे हैं। अभी इसने उस तरह साफ़ की नहीं है, वैसे यहाँ हल्की सी मतलब वो शेड आ रहा है, तो इंशाल्लाह ताला ये साफ़ कर देंगे ये। तो ये बच्चा है जी माशाल्लाह से मेरे घर का। तो ये हो गया जी, इसकी अगली आंख होगी, ये देखें, ये माशाल्लाह से फ़िरोज़पुरी है माशाल्लाह से, गोल्डन क्रॉस है इसमें ना, नर फ़िरोज़पुरी है और इसकी जो माँ है ना वो गोल्डन है माशाल्लाह, लड़की मादी है गोल्डन मेरी, और जो नर है ना वो सब्ज़ यहाँ का कबूतर है। तो चले आए, इसके पार का शो करवाता हूँ आपको माशाल्लाह से। ये इसका पार है मेरे ब्रीडर का, ये भी इसने दूसरी गली निकाल रहा है, दूसरी भी अभी। ये देखें जी माशाल्लाह से, बगल देख रहे हैं आप कितनी बड़ी बगल है इसकी बच्चे की। ये भी बच्चा है माशाल्लाह 2-2 गली का। ये देखें जी 9वें कुंदे का बच्चा है मेरा, ये 9वां पार इसका, देख सकते हैं आप। ये देखें तीली देखें और पेपर देखें पार का, क्या बात है। लाग देखें कितने बेहतरीन लाग हैं इसके। ये बच्चा है जी, इस तरह दूसरी बाजू का शौक़ करते हैं जी माशाल्लाह से। ये देखें जी, मुझे और कोई नहीं, मेरे ये जो कबूतर है ना माशाल्लाह से ये इसलिए कामयाब है कि इनकी जो बगल है ना, बगल बाजू की बगल ये बहुत बड़ी है माशाल्लाह, बाजू भी बहुत लेंथी होते हैं इनके। ये आप देख सकते हैं, छोटा सा बच्चा है ये भी, 2-2 कली का बच्चा है, कली कली 2-2 कली का। और माशाल्लाह से इसकी बाजू देखें आप, जिस तरह बड़ा कबूतर होता है उस तरह इसकी बाजू है ये। तो ये साफ लगाएं, जब माशाल्लाह से 10 साफ़ होगा तो फिर इसकी बाजू क्या बनेगी जाके। ये मेरे चैम्पियन बच्चे हैं माशाल्लाह से जी। ये दूसरी छत पे छोड़ने हैं इंशाल्लाह ताला। ये टेल है इसकी, बिल्कुल देख सकते हैं सिंगल पत्ता बांध दूँ मैं। ये देखें जी, ये देखें जी, ये 65 नंबर कबूतर है मेरे माशाल्लाह से। ये खुश्क पंजे देख सकते हैं आप। ये है जी माशाल्लाह मेरा ब्रीडर है ये। इंशाल्लाह ताला उम्मीद है मुझे पूरी कि ये बहुत उड़ेंगे मेरे, बहुत प्रवास करेंगे। ये देखें जी, रेशम की तरह मुलायम है ये मेरे माशाल्लाह से। 4 उंगली का बच्चा है ये, इसकी 4 उंगली की हड्डी है इसकी।
तो आए मैं एक और इसके साथ का शौक कराता हूँ, वो भी गोल्डन है मेरा, मगर गोल्डन है। अच्छा तो ये बचा है ना जो सा, ये माशाल्लाह से ये मेरा ये ललके एक मगर कबूतर नहीं होते ये, और साथ गोल्डन मादी लगी है मेरे घर की है माशाल्लाह वो भी दोनों। तो ये ज़रा बचा बीमार हुआ है, ठंड सी खाई हुई थी इसने भी, मैंने दवाई शायद तो दी भी है इसको, तो अभी बेहतर लग रहा है मुझे वैसे, इसीलिए इसको धूप में भी छोड़ा है मैंने। ये माशाल्लाह से ये भी इसने 3 और 3 6 और 3 9, या ये भी इसने एक कली कराई, अभी ये कली कली का हो गया जी। तो ये देखें जी, ये बच्चे की आइज़ है, इसने माशाल्लाह से थोड़ी आंख साफ़ कर दिया है, ये देख रहे होंगे आप, इसकी आइज़ साफ़ है, लाल आंख का बच्चा है ये मेरा। इसका एक और बहन भी है, ये भी माशाल्लाह पट्टी है मेरे ख्याल से, और इसकी एक और बहन है वो मुझे बहुत पसंद है, वो ज़रा गहरी लाल आंख में आई है, वो वालद की तरफ चली गई अपने बाप की तरफ। तो चले आए मैं इसके पार का शौक करवाता हूँ। माशाल्लाह बाजू देखें आप, सिर्फ इनके बच्चों के बाजू देखते जाएँ आप, आपको माशाल्लाह से मज़ा आएगा। बच्चे के बाजू देखेंगे तो लेंथी बाजू माशाल्लाह से, सब्र और सब्र यार, कोड़े हैं ना एक तो बहुत मस्ती खोरे से हैं, कोड़े से हैं। ये देखें जी बाजू देखें जी, बगल देखें, बाजू की लेंथ देखें, ये बच्चा है माशाल्लाह से, भी कली कली ऐसे भी एक कली कराई है। लेंथ देखें बाजू की, आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि माशाल्लाह से कितने बेहतरीन क्वालिटी के बच्चे हैं। ये सारे माशाल्लाह हाई फ्लायर होते हैं ना कबूतर, उनकी बगल ऐसी होती है। ये देखें जी माशाल्लाह से, ये इसकी तीली देखें, पेपर देखें, पार देखें, बेहतरीन है माशाल्लाह से। नवे कुंदे का ये बच्चा भी मेरा। इसी तरह इसकी दूसरी बाजू का शौक करते हैं जी। काफ़ी टाइम हो गया मैंने इनको बाहर धूप में छोड़ा है, तो बस अभी ये शौक करवा के इनका, तो इनको दोबारा अंदर खानों में छोड़ूँ बच्चों को जाके। ये देखें जी माशाल्लाह से कितनी बड़ी बाजू है इसकी, वाह खूबसूरत बाजू है जिसकी, बहुत कली कली का बच्चा है ये देखें ये कुंदा देखें जिसका माशाल्लाह, नोए कुंदे का बच्चा है ये मेरा। खैर चले आए, ये टेल देखें इसकी, ये टेल है, ये पंजे हैं। ये 59 नंबर मेरा बच्चा है जी घर का, 59 नंबर है ये नस्ल मेरी। ये पंजे देखें और नाखून देखें माशाल्लाह, खुश्क पंजे और खुश नाखून। ये बच्चा है जी गोल्डन माशाल्लाह से, गोल्डन का मगर ये देखें ना सूजा हुआ है, आपको नज़र आ रहा है ज़रा सा सूजा सूजा सा, पार से इसने सुझाए हुए हैं। ये बीमार है, ठंड खाई हुई है इसने ज़रा सी, तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि ठीक हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा। दवाई दी है आज इसको, इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा। आगे अगले बच्चे का शौक करते हैं। ये जी ये उसी की बहन आ गई है, उसी कमगर बच्चे की, गोल्डन कमगर की। ये देखें ये कमगर बच्चा आया माशाल्लाह से, सही कमगर जिसको कहते हैं, ये वो है पट्टी है ये माशाल्लाह से। तो चलें इसकी शौक करते हैं इसका। ये देखें ज़रा, ये गहरी लाल आंख में आकर देखें, इसकी आंख देख होंगे आप, ये गहरी लाल सी है ज़रा सी ना, क्योंकि इसकी बाप की आंख भी गहरी है, लाल है। और ये इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ कि ये इतने के मेरे फिरेंगे ना जी माशाल्लाह से, इतने के फिरेंगे कि आपकी सोच है ये देखें जी माशाल्लाह से। आज मैंने एक कबूतर पकड़ा, किसी का परिंदा आया मेरे पास, डबल सब्ज़ रंग लगे हुए हैं उसको, और है भी वो जो सा पेंगा है, समझे ना, पेंगा टेढ़ी आंखों वाला पेंगा है, पेंगा कबूतर पकड़ा है मैंने आज। तो उसको भी इंशाल्लाह दूसरी छत पे भेजेंगे, वहाँ पे शौक करेंगे उसका। कबूतर तो बहुत अच्छा है लेकिन है पेंगा है। खैर ये देखें जी माशाल्लाह से, ये अगले बच्चे की बाजू देखें जी, बगल देखें माशाल्लाह, बगल 3 और 3 6 और 4 10, अभी इसने कली नहीं गिराई, मगर बच्चा है ये माशाल्लाह। ये बाजू देखें, ये हैं जी बच्चों के बाजू, ये देखें नौवीं कली का बच्चा है मेरा ये तैयार है बच्चे मेरे अभी, ठीक है ना। और ये इसकी बाजू देखें सिर्फ, आपको माशाल्लाह से मज़ा आएगा। बाजू देखेंगे, बगल देखेंगे, ये बगल का पार देखें, और ये पहली कली देखें, ये देखें, और बगल देखें ये कितनी बड़ी है इससे, ये देखें जी कितनी बड़ी बगल का बच्चा है ये, पहली कली से भी बड़ी है बगल इसकी, आधी इंच। ये मेरे बेहतरीन और लाजवाब कबूतर है जी माशाल्लाह से, कमगर कबूतर है ये मेरा, कमगर बच्चा है ये घर का, लाल लखा कमगर है माशाल्लाह से, हाई पट्टी है ये। तो मुझे बहुत ही इस पर मुझे बहुत मान है कि ये इंशाल्लाह ताला बहुत उड़ेगी। ये देखें जामनू पंजों में है जी, खुश्क और जामनू पंजे, 59 नंबर इसका रिंग पड़ी, ये उसी की बहन है। ये देखें जी माशाल्लाह क्या बात है जी, पट्टी है मेरी बेहतरीन ये। चल भी तू भी जा, ले आओ यार वाले रब हैं,
और अगले बच्चे का शौक कराने जी तो ज़रा जी ए बच्चा शौक कराने जी तो आना खलोता पिया माशाल्लाह से ब्रीडर आए ना जी। छोटे छोटे बच्चे हैं पी पी कर रहे हैं, लेकिन मैं कहता हूँ कि ये जहर के टोटे हैं ये माशाल्लाह से। क्या बात है जी, क्या बात है जी। इस बच्चे का तो सहज ही अपना है ना जी। ये जी मेरे जो सैना सब्ज़ गले कबूतर है ना, ये उनका बच्चा है। ये दो ये समोले इसके साथ का एक और भी है, वो चुरला है, वो अंदर टोकरी में देख रखे हैं, सामने ही बैठा हुआ है नीचे करके चुरला सा। इसकी बहन है वो भी मेरे ख्याल से, और एक जो सना इसका ये दद पोतरी के दद पोतरा जो भी है ये सामने बैठा है, ये उसका भी शौक़ करवाएंगे आपको। तो ये बच्चे का शौक़ करें जी। ये इसकी आइज़ है जी माशाल्लाह से। ये ना सादी आँख के बच्चे हैं, सफ़ेद बिल्कुल सादी ज़मीन सी सादी। और आप इनको देखें तो देखने वाला बंदा ये कहता है कि ये टेढ़ी कबूतर हैं। बहरहाल ये टेढ़ी नहीं है मेरे माशाल्लाह। ये सब्ज़ गले कबूतर हैं मेरे, कलसीरे सब्ज़ गले कबूतर है, गहरे गहरे कलसीने हैं ये मेरे माशाल्लाह से। ये बच्चा है जी, देख सकते हैं जी, ये प्योर जोड़ा लगा है मेरा जी माशाल्लाह से। सब्ज़ गला कबूतर है, कलसीरा सब्ज़ गला सा। और उसकी माँ है ना जो सी वो फिरोज़पुरी है, फिरोज़पुरी माँ लगी हुई है इसके साथ, बच्चे के साथ, बाप के साथ। और ये बाजू देखें जी बच्चे की, बगल देखें, ये भी छोटा बच्चा है, अभी पार निकाल रहा है, ये देख रहे हैं अभी ये पार निकाल रहा है। ये देखें जी, ये माशाल्लाह से इतना शानदार बच्चा है मेरे घर का। ये क्या ही बात है जी, या मज़ा आ गया जी, क्या कुंडा जी इसका। इंशाल्लाह ताला आगे ज़रा सा तकरीबन हफ्ता एक बाद ना, ये समझ आज जुमरात है ना, अगली जुमरात को उस बच्चे का शौक़ कराऊँगा। तो इंशाल्लाह ताला ये अगली जुमरात तक बिल्कुल तैयार हो जाएगा, बिल्कुल जिसको कहते हैं तैयार हो जाएगा ये वो। क्योंकि बाजू में जो भी है ना, ये देखें, ये दो मैस की देखें माशाल्लाह से टेल है ये। और ये देखें जी माशाल्लाह से जामनू पंजे खुश्क, और जामनू पंजे देखें जिनके, ये जामनू पंजे हैं खुश्क है। ये मेरा कितना है जी 87 नंबर बचा है, ये 87 नंबर है जी। ये माशाल्लाह छोटा सा बच्चा है, देख सकते हैं आप। और ये माशाल्लाह सही उड़ता है, जिसको कहते हैं ना उड़ते हैं, सही उड़ता है ये। तो अभी इसके पार ये देख लें कितने से हैं, अभी ये पार निकाल रहा है, बिल्कुल छोटा सा बच्चा है ये। तो ये देखा ना, ये माशाल्लाह उड़ते हैं, छोटे छोटे पंबीरियाँ, ये साइड छोटी छोटी पंबीरियाँ, लेकिन माशाल्लाह इतनी कौड़ियाँ उड़ती हैं कि आपकी सोच है। ये जी परिंदा आया किसी का जी, एक आ जाओ जी, बह जाओ जी, तुसी बह जाओ, अगे भी पकड़ा मैं, तुसी भी आ जाओ, थोड़े इंतज़ार है। तो देखते हैं जी, अगले बच्चे का शौक़ करते हैं जी अब। तो अब अगले किसकी बारी है, अब इसी का जो सा दद पोतरा है ना जी, या दद पोतरी समझ लें, उसका शौक़ करते हैं। सेम वैसी है, सब्ज़ वाली कलसीरी सी है ये भी माशाल्लाह से। ये छोटी सी है, छोटी सी, छोटी सी बच्ची है, छोटी सी मेरी शहज़ादी है ये। और माशाल्लाह इतनी स्टोक है ना इसकी हड्डी की कि आपको मैं क्या बताऊँ। ये खड़ी हड्डी के माशाल्लाह से ना, ये जितने बच्चे देख रहे हैं आप मेरे माशाल्लाह, जितने बच्चे हैं ये सब के सब खड़ी हड्डी के हैं। डबल हड्डी इसको बोलते हैं ना, डबल हड्डी खड़ी हड्डी ये उसके हैं, ठीक है ना। इसमें सिर्फ 2 छतरी वाले बच्चे हैं मेरे, ये एक ये सफ़ेद सा बैठा हुआ है ये, और एक ऊपर कोने में बैठा है, 2 ये बहन भाई हैं आपस में। ये सिर्फ छोटे ज़रा स्मार्ट से वजूद के हैं, सिंगल हड्डी हैं, बाकी सब ये डबल हड्डी के बच्चे हैं। डबल हड्डी ये 4 सवा 4 उंगली है इनकी हड्डी जैसी है। और ये माशाल्लाह से खड़ी हड्डी ऐसे बाहर की तरफ उभरी हुई हड्डी नहीं होती, ये वो है इनकी वो हड्डियाँ। ये देखें जी, ये अगली पट्टी आ गई है, ये इसी की दद पोतरी है, दद पोतरा जो भी है, पट्टी है या पट्टा, ये देख सकते हैं आप। ये इसकी आई सिर्फ ये देखें, ये भी सादी आँख की है, बिल्कुल ना सफ़ेद सी सादी सी आँख है इसकी भी। लग तो शक्ल से पट्टी रही है मुझे ये ऐसे, लेकिन आगे अब देखते हैं जी। ये मेरे माशाल्लाह से चैम्पियन बच्चे हैं सारे, ठीक है जी। इनके सिर्फ दुमों के पार देखें सेंटर में किस तरह बचोगे आप, ये सिर्फ देखते जाएँ। अब इसकी बाजू का भी शौक़ करें, देखिए छोटा सा बच्चा है अभी ये। और ये भी पंबीरी उड़ती है जी मेरी, खाते पीते ये खुद है माशाल्लाह बच्चे। सिर्फ आप इसके पार का शौक़ करें, आप पार देखें सिर्फ, आपको मज़ा आएगा इंशाल्लाह ताला। ये देखें जी, पार देखें सिर्फ इसका, मैं कहता हूँ कि शानदार पार है जी माशाल्लाह। बगल देखें आप, पार देखें, बेहतरीन पार है जी इसका माशाल्लाह से, वाह बहुत पसंद है मुझे ये बच्चा। 12 लिए उड़ाऊँगा इंशाल्लाह ताला, इसको दूसरी छत पर उड़ाऊँगा। इनके सारे जितने ये बच्चे देख रहे हैं बाहर बैठे हुए, इनके जितने माँ बाप हैं सारों ने दोबारा अंडे दिए हैं माशाल्लाह से, सब अंडों पे बैठे हुए हैं दोबारा। ये देखें जी, अगली बाजू देखें बच्चे की,
क्या बात है, ये कितनी खूबसूरत और शानदार बाजू है जी इसकी। छोटा सा बच्चा है, बिल्कुल पंबीरी सी है ये, ठीक है ना। सब्र ना यार, सब्र तक ये देखें जी, बगलें इनकी बिल्कुल नंगी हैं अभी, ठीक है जी। ये इसकी टेल है जी, धुन देखें जी माशाल्लाह से। और ये इसके देखें जी, खुश्क और जामुन पंजे देख सकते हैं। ये 87 था पहले जी, ये 86 नंबर बचा है मेरे ख्याल से ये मेरा। ये देखें काले और खुश्क पंजे देख सकते हैं जामुनों से, ये बाद में जामुनों से पंजे काट जाते हैं। ये देखें जी, हाँ ये 86 नंबर बचा है मेरा। ये एक सिंगल ही पला है मेरे पास, एक मार गया था इसके साथ का, और ये एक ही पला है। ये हड्डी देखें आप सिर्फ, इनकी खड़ी हड्डियाँ देखें, ये शुरू हुई हड्डी है खड़ी हड्डी, ये नीचे जा रही है। आप ये देखें, ये देखें, और माशाल्लाह से ये इतनी कि रेशम की तरह मुलायम हड्डी है ना, इतनी कि रेशम की तरह मुलायम हड्डी है कि आपकी सोच आइए। आप बच्चा हाथ में पकड़े, आप कहेंगे मैंने फोम पकड़ा हुआ है। ना इसका वेट है और ना ये हार्ड है, ये बिल्कुल फोम की तरह नरम, हल्का और रेशमी है। ऐसे हाथ में पकड़ो तो स्लिप होता है ये बच्चा माशाल्लाह से। ये देखें जी आप, छोटी सी पंबीरी है, नज़र आ रही होगी आपको। इतनी पंबीरियाँ हैं ये माशाल्लाह। ये अगले हफ्ते, नेक्स्ट हफ्ते में आपको दिखाऊंगा, पूरे हफ्ते बाद ये बच्चे दिखाऊंगा, तो आप इन बच्चों का शौक़ करिएगा और ये देखिएगा आप माशाल्लाह से। और इंशाल्लाह ताला दूसरी छत पे मैं ये बच्चे छोड़ूंगा तो इनका शौक़ करवाऊंगा आपको दूसरी छत पे, कि ये बच्चे क्या करते हैं। ये माशाल्लाह से करंट है, सही करंट है ना, को करंट जिसको बोलते हैं। ये है समझ लो, एक होता है F16, ठीक है ना, ये F17 है जी हमारे, ठीक है ना। ये F17 का शौक़ करें आप सारे। ये एक और बच्चे का शौक़ करें जी, ये मेरे माशाल्लाह सफ़ेद वैशी बच्चा है ये मेरा, ठीक है, डबल हड्डी का बच्चा है ये भी तकरीबन। ये भी मैं कली कली दो कली का ही है। इसके साथ की एक बहन थी, वो मर गई है बेचारी, समझ नहीं आई, अटैक हुआ उसको, मर गई है वो भी, कुछ भी नहीं था, अच्छी खासी थी, मार गई है, कुछ समझ नहीं आई। ये देखें, ये बच्चा है माशाल्लाह सफ़ेद मेरा वैशी, घर का पठा है मेरा। इंशाल्लाह ताला इसको भी छोड़ेंगे दूसरी साइड पर। इसको मैं ख्याल रेशा हुआ है, काम लगा हुआ नाक इसकी देखें। असल में काम काज में इतना मसरूफ़ हूँ, ध्यान ही नहीं दे पा रहा इनको। इनकी आंखें देखें, ऐसे लाइटों की तरह आंखें हैं जिनकी माशाल्लाह से। ये देखें जी माशाल्लाह से, रुले खुले हुए बच्चे हैं ज़रा से। सब्र ना यार, सब्र ना। ये देखें जी माशाल्लाह से, इसका 9वां-10वां बराबर है। ये बाजू है जी इसका, और सब्र यार, 3 और 3 6 और 3 9, ये हाँ, ये दो कली का ये बच्चा माशाल्लाह। ये इसका बाजू है, देखें 9वां-10वां बराबर है। दूसरी साइड का शौक़ करते हैं जी अभी। ये देखें जी माशाल्लाह जी, ये दूसरी साइड। सब्र ना यार, कुंदा ते हाथी चाड़ देने मेरे। ये देखें, ये बाजू है इसका दूसरा। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह, 9वां-10वां बराबर है इसका। ये इसकी दुम है जी। ये इसके पंजे देखें, ये मेरा 62 नंबर है जी, 62 नंबर जोड़ा, ये उसका बच्चा है ये माशाल्लाह। ये बच्चा जो है ना, इसके माँ बाप मेरे पास ही पड़े हुए, इसके माँ बाप मेरी दूसरी छत पे पड़े हुए हैं, 62 नंबर। ये इनके माँ बाप का शौक़ भी कराऊंगा जब मैं दूसरी छत पे जाऊंगा। तो ये बच्चा है जी मेरा माशाल्लाह से, देख सकते हैं। ये इनको आप दूसरी छत पे छोड़ना है मैंने वैसे, क्योंकि इनको ट्रेनिंग देंगे, आस्ता आस्ता शुरू करें ट्रेनिंग, क्योंकि बारिशें तो हो नहीं रही, तो वहाँ टाइम ही ज़ाया कर रहे हैं अपना। मैं एक और अपना छोड़, एक और का शौक़ करवाता हूँ। बच्चा अल्लाह, ये मेरे ममनो के हैं जी, मोमनो के लाल दागों वाले बच्चे हैं ये मेरे। इसका शौक़ करें जी आप माशाल्लाह से। इसकी दूसरी छत पे मैंने दी हुई है एक बहन उड़ाने के लिए, माशाल्लाह ली हुई है, वो भी 8-9 कली की है। तो आजकल वो बीमार हुई हुई है, उसका इलाज वहाँ पे चल रहा है। तो अब ये भी वहाँ पे छोड़ना है मैंने। ये पल्ला ही एक सिंगल है, लेकिन अभी इसने अंडे दिए हैं दोबारा इसकी माँ ने। इसकी जो माँ है ना, वो वैष्ण है मेरी, डबल मोर है, और जो बाप है वो लाल दागों वाला है, ममनोगा सा। तो ये इसकी याद है जी, देखें जी माशाल्लाह से।
ये बच्चा है मेरा बेहतरीन घर का माशाल्लाह। लाल दागों वाला, या सा लाल देख रहे हैं, दाग निकाल रहे नज़र आ रहे होंगे गर्दन पे। सब्र ना यार, सब्र ना। बाप तो उसका वैसे फुल सफ़ेद है, ये देखें लाल दाग निकाल रही है। तो इसके पार का शौक करवाता हूँ जी मैं आपको। ये कोड़े हैं ना जी, एक तो हाथ में नहीं आ रहे ना जेड़े। तो ये इसकी बाजू का शौक करें जी। सब्र यार सब्र, हमें ज़ोर मारना है। ये देखें जी माशाल्लाह, लेंथी बाजू देखें जी इनके माशाल्लाह। बगल देखें और बाजू देखें। ये भी 9वीं कली का बच्चा है, ये मेरा 82 नंबर जोड़े का बच्चा है। ये घर का बच्चा है माशाल्लाह से। इसकी बाजू देखें जी, बगल देखें माशाल्लाह। 9वीं कुंदे का कबूतर बच्चा है ये। अभी इसने कली नहीं कराई है, बेकली है ये। 3 और 3 6 और 4 10, हाँ अभी इसने कली नहीं कराई है, अभी बेकली है। और माशाल्लाह सही बेहतरीन उड़ता है ये भी। ये देखें जी बाजू देखें जी इसकी माशाल्लाह से। हाई फ्लायर बच्चे हैं ये मेरे घर के। ये डबल मोर बच्चे हैं। ये देखें जी 9वीं कुंदा बड़ा है इसका। क्या बात है। ये बस इसका बाजू है जी। ये इसकी टेल है। सबर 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 सबर, हमें पर निकलना है। ये जी माशाल्लाह से देखें जी, खुश्क पंजे इसके। ये नाखून देखें जी इसके। ये है जी मेरा 82 नंबर जोड़े का बच्चा है ये, लाल दागों वाला। ये देखें जी, ये बेकली बच्चे हैं जी, हिसाब लगाएं। अब मैं आपको दिखाता हूँ छतरी वाला बच्चा। ये जी छतरी वाला बच्चा आ गया जी। इसकी नाक पे दाना भी निकला है, बाजू पे भी दाना निकला है, कुछ समझ से बाहर है। ये जी छतरी वाले जो बच्चे हैं मेरे मकोई, काली आंखों वाले हैं जी। इनका रिजल्ट देखते हैं ये क्या करेंगे आप इस बारी। ये देख सकते हैं आप, क्या बात है जी। इसकी हिप पे भी दाना निकला हुआ है जी। ये 75 नंबर बचा है मेरा ये घर का। ये भी 9वें कुंदे का बचा है जी। ये देखे जी माशाल्लाह जी, छतरी वाले बच्चे हैं। और बाजू देखें इनकी, माँ भी छतरी वाली, बाप भी छतरी वाला इनका। ये बाजू है जी इसका 3 और 3 6 और 3 9। ये कली कली का बच्चा है जी माशाल्लाह से जी। एक एक कली का बच्चा है। ये देखें जी 9वें कुंदे का बच्चा है, ये भी कली कली का है। दूसरी बाजू का शो करवाते हैं जी आपको। ये दूसरी बाजू का शो करें जी माशाल्लाह माशाल्लाह, बेहतरीन जी माशाल्लाह से। ये देखें जी 9वें कुंदे का बच्चा है जी, और बेहतरीन है जी माशाल्लाह से। नौ कली कली का बच्चा है ये। ये देखें जी, ये टेल है इसकी। ये इसके माशाल्लाह से जी खुश पंजे और नाखून देख सकते हैं जी, सफ़ेद नाखून और खुश पंजे नाखून देखे चांद की तरह। ये 75 नंबर बचा जी मेरा। अब इसकी बहन का मैं शो करवाता हूँ। तो ये भी पट्टी लग रही है, मुझे नज़र आ रही है पट्टी। ये सामने बहन बैठी हुई है इसकी, ये वाली। इसको लेके आता हूँ पकड़ के मैं। इसको ज़रा रेशा सा हुआ है। ये इसी की बहन है जी माशाल्लाह से जी। ये देख सकते हैं आप। इसका मुझे उम्मीद है, शक पड़ रहा है कि ये आंख साफ कर जाएगी, हो सकता है, क्योंकि माँ बाप तो प्योर मकोए हैं इसके। तो ये इसकी जो सा ना रिंग है ना, जो सा सफ़ेद सा रिंग नज़र आ रहा है एक आँख का ना। तो ये बच्चा जी छतरी वाला मेरा घर का। इसकी बाजू भी देख लें जी आप। ये है जी 3 ते 3 6 ते 3 9 ते 1 10। इसने भी कली नहीं कराई। ये बाजू है जी इसकी। ये देखें जी 9वें कुंदे का बच्चा है ये भी। दूसरी साइड का शौक करें जी। 3 ते 3 6 ते 3 9 ते 1 10 ते 2 11।
देखो जी, यह बाजू है जी, नौवीं कली जी, देख सकते हैं आप। ये पट्टी है जी मेरे घर की, छतरी वाली। सबर है, सबर। रेशा देख रहे हैं, आवाज़ आ रही होगी। रेशा इसको दवाई तो दी भी है मैंने। ये टेल है इसकी। ये खुश्क पंजे देख सकते हैं आप, 75 नंबर रिंग देख सकते हैं, 75 नंबर रिंग और खुश्क पंजे। क्या बात है जी, ब्रीडर पट्टी मेरी। उड़ाएंगे जी इनको इंशाल्लाह ताला, इनको तो नहीं रोकना। अब सारे तो जोड़ों में नहीं डाल सकते हम, सारे तो जोड़ों में डालने से रहे। अब अगले बच्चे का शौक़ करते हैं जी। अगला किसकी बारी है? टेढ़ी बचा जी, जो रात को 8 बजे तक मेरी गेम है। रात 8 बजे बैठे हैं बगैर लाइटों के माशाल्लाह से। उसके भाई का शौक़ कराता हूँ जी इंशाल्लाह। ये भी दूसरी छत पे भेजना है मैंने, तो आप शौक़ करें। टेढ़ी बचा और फेवरेट बचा और ख़ूबसूरत बचा माशाल्लाह से। 80 नंबर बचे हैं, 80 नंबर जोड़े का ही बचा है मेरा। ये देखें जी, टेढ़ी बचा है ये घर का टेढ़ी बचा है मेरा जी माशाल्लाह, साफ़ आँख का है। तो इसके साथ मैंने जो माँ लगाई है इसकी माँ भी गोल्डन है, मेरे घर की है वो माशाल्लाह से। क्या बात है जी, क्या बात है। मैं कहता हूँ वेरी नाइस थे, वेरी गुड, वेरी गुड बचा। वाह जी वाह। ये देखें जी, ये बाजू है जी इसकी, बच्चे की बाजू देखें। ओए होए होए, कुंदा देखें जी, छोटा सा बच्चा है अभी। और उम्मीद करता हूँ कि ये इतनी परवाज़ देगा मेरा इंशाल्लाह ताला। जो इसकी माँ है ना, इसकी माँ जी, इसके मामे हैं ना, जैसे मेरे इसके पास मामे, सके मामे, वो कली कली दो कली के जो से हैं ना जी माशाल्लाह से। मेरे पास 5, सवा 5, 5.5 तक गेम है उड़े में, कली कली दो कली के जी। तकरीबन ये भी बात आपको सुना रहा हूँ मैं, तकरीबन आपको 7 से 8 साल पहले की बात सुना रहा हूँ। 7-8 साल पहले रमज़ान में ही बच्चा मेरे पास था। जो इसका मामा है ना, मामे दो, वो मेरे पास बैठते थे रात। तो वो फड़क में भी किस तरह गया था जी, कि वो जब निकला मेरे पास 5:30 तकरीबन हो गए थे। उस टाइम मेरे पास ना बच्चा ऊपर से निकल आया। तो मेरे पास एक और जोड़ा था, वो था डब वाला जोड़ा। उसका बच्चा था, वो मेरे पास तकरीबन 1:30-2 बजे तक बैठ रहा था। वो दो गली का था वो भी, तो है भी पट्टी थी माशाल्लाह से। तो वो कुदरती मैंने बंद नहीं की। वो इस दिन आके बैठी है मेरे पास तकरीबन 1:45 बजे का टाइम था। 1:45 बजे वो बैठी आके, तो मैंने नहीं बंद की उसको, मैंने बाहर ही बैठी है। रोज़ा भी थे तो ज़रा रोज़ा लगा हुआ था मुझे। तो मैंने कहा यार अब कौन जाए बंद करे छत पे, चल शाम को एक ही बार दाना डालूंगा तो बंद कर दूंगा। वो हमें कुदरती शाम को आए हूँ तो कुछ समझ नहीं लगी। वो शिकरा पड़ा है, जो चिड़ी मार होता है वो पड़ा है ना। तो ये बच्चा मेरा ऊपर तकरीबन 5:15 का टाइम था, निकला हुआ था ये गोल्डन। तो नीचे से ना शिकरा पड़ गया, जो शिकरा पड़ा तो ये नीचे से मेरे सारे कबूतर उड़ गए। तो बीच में यही पट्टी है ना, ये भी उड़ गई। ये जाके खड़ी होगी बाशों पर, और ये उसके साथ खड़ी हो गई है जी, तो मगरब हो गई है सामने। और मज़े की बात यह दोनों ही नहीं आए। ये पट्टी थी, पट्टी वैन पे अंधेरा पड़ा है ना, तो अंधेरे में ना तो ऐसे ही ना ऊपरली साइड पर निकल गया है। ऐसे गई है बाज़ार वाली साइड पे गई है, तो उसकी समझ नहीं आई। जो बच्चा था, बच्चा एकदम पलट गया वापस पलटा। तो फिर बच्चे को आज तक देखना जी, कोई नहीं पलटा वापस हमारे पास, घर की तरफ नहीं पलटा गया बच्चा। फिर ये थी, देखें जी मेरा ये माशा टेढ़ी बच्चा है। इसकी मामों की ये खासियत है जी, मामे की ये टेल है जी इसकी। ये खुश्क पंजे देखें, नाखून देखें जी इसके, ये नाखून खुश्क पंजे। और ये 80 नंबर बच्चा है, ये एक ही पला है सिंगल। तो अभी फिर इसकी माँ ने अंडा दिया हुआ एक माशाल्लाह से। ये देखें जी, ये बच्चे देखें जी, चल भी क्या खो दिया बच्चा मेरे हाथ ते आग छोड़ा से। तारीफ की है लेकिन तारीफ के काबिल नहीं सी। मालका ते हाथी तुसा आग छोड़ा जी, खुदा दे बंदे हो, कदों सियाने हो इतने। खैर जी, चले आए जी, अगले बच्चे का शौक़ करते हैं आप जी माशाल्लाह से। अब मैं आपको करवाता हूँ शौक़ अपने खाक सिरे बच्चों का माशाल्लाह से। बेहतरीन बच्चों का, बेहतरीन आला परवाज़ के मालिक। लेकिन नसीब इतने भैड़े हमारे कि बच्चे हमारे पास मारे जाते हैं। ये 2-3 दिन कली के होते हैं, मारे जाते हैं, नसीब ही नहीं होते।
इस बारी फिर माशाल्लाह 2 पले हैं। माँ ने फिर इसकी 2 अंडे दिए हैं, अंडों पे बैठी हुई है। तो अल्लाह करे अल्लाह हमें नसीब कर दे इनको दोबारा, तो इनकी परवाज़ लें दोबारा अब तो शौक़ करें इनका इंशाल्लाह ताला। आप देखें माशाल्लाह हसीन कितने हैं, खूबसूरत कितने हैं। मैं लेके आता हूँ बच्चे। आए अल्लाह, ये आ गया जी खाक सीरा बच्चा। देखे जी माशाल्लाह कितनी रंगीन आंखों के हैं जी मेरे बच्चे, सादी सी आंखों के हैं जी माशाल्लाह माशाल्लाह। है भी पट्टी है मेरे ख्याल से, शक्ल ही कुड़ी नज़र आती है, कुड़ी ना दुई भी कुड़ी है। ये देखे जी माशाल्लाह से बरीक जैसा ना डेले के कबूतर हैं जी, बेहतरीन इनकी जैसा स्टॉक है हड्डी की माशाल्लाह से। क्या स्टॉक है ये हड्डियाँ हैं जिनकी माशाल्लाह से, खड़ी हड्डियों के बच्चे हैं ये जी। पार का शौक़ करें जी माशाल्लाह से। ये बाजू देखें जी इसका, स्लेटी बच्चे हैं मेरे जी माशाल्लाह से, खाकी। ओए होए भंबीरियाँ या डाइयाँ शाइयाँ मार रहे हैं आजकल। ये दूसरी बाजू का शौक़ करें जी माशाल्लाह से। क्या बात है जी, क्या बात है माशाल्लाह जी, क्या बात है जी। ये टेल देखें जी इसकी, ये जी माशाल्लाह खुश्क पंजे देखें। और रिंग देखें जी माशाल्लाह, केड़ी रिंग जी दे प्यारे चो। 79 नंबर जी माशाल्लाह से। ये 79 नंबर जोड़ा है मेरा। ये देखे जी, हूँ तुसा भी अगना मेरे आते थे, आ गए तुसी भी। है तक्यो जी ये मां शुक्र है जी तुसा नहीं आ गया। सियानी समझदार पट्टी है मेरी, स्टाइल देखें पट्टी का माशाल्लाह से। इसकी दूसरी बैंड में लेके आऊँगा। ये दूसरी बैंड आ गई इसकी, ज़रा कंधों पे छाप भी है देख। ये इसकी आइज़ है, खड़ी हड़ी की है माशाल्लाह से पट्टी। ये तो पक्की पट्टी है ना, दूसरी भी वो भी पट्टी है लेकिन ये भी पट्टी है पक्की। ये मेरा दिल है कि मैं यहाँ से उड़ाऊँ लेकिन देखते हैं। ये देखें जी माशाल्लाह से बाजू देखें इसकी, ये देखें ना, तो हाथ में आते हैं ना जब, छोटी सी है छोटी सी, गिट पूरी है नहीं है करतूत तक और किताब तक कोई ना दिया। ये जी माशाल्लाह से बाजू देखें जी इसका पट्टी का, माशाल्लाह जी माशाल्लाह। छोटी सी है, सबर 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 सबर। ये देखे जी माशाल्लाह से, ये बाजू देखे जी माशाल्लाह, लेंथी और कितने बड़े बाजू हैं जी इनके। सबर ना यार शिट। एवें जड़ा एवें जोर मारन लगी खसमियाँ खावन कुत्ते। है तो कुछ तेल जी है वेखी गिनो जी, आग भी छोड़ा इस नाले। है खुशक पंजे जी, है 69 नंबर। 69 कहते हैं, क्या कहने हो तुसी वैसे पंजाबी 79 नंबर जी जोड़ा जी। ये इसकी पट्टी है जी, तुसा भी आग छोड़ो जी हूँ। देखा जी ये पट्टी है माशाल्लाह से, खूबसूरत पट्टी है मेरी। ये देखें जी क्या बात है जी। अब जिस जोड़े का मैं बच्चे शौक कराने जा रहे हूँ जिन बच्चों का, ये सामने बैठा हुआ जी, ये माशाल्लाह से पमीरी। ये मेरे मगरब तक अंधेरे में बैठते रहे जी माशाल्लाह से, ठीक है ना। तो इसका शौक करा दो। ये मेरे वैशी कबूतर हैं जी, ये भी 2 बच्चे हैं माशाल्लाह से वैशी, इनका शौक करवाता हूँ आपको। ये 76 नंबर बच्चे हैं मेरे, खड़ी हड़ी के। ये जी माशाल्लाह ये मेरे वैशी कबूतर हैं जी, उनका बच्चा ये वैशियों का। बाप भी वैशी है इसका और माँ भी वैशी है। ये तो मैंने दूसरी छत पे इसका बच्चा बहुत उड़ा मेरा, बहुत ही उड़ा, बहुत ही ज़्यादा उड़ा है माशाल्लाह से। कली गली का बच्चा था और बहुत ही परवाज़ थी उसकी माशाल्लाह से। ये देखे जी
ये भी इस बारी छोड़ने हैं वहाँ पे, देखेंगे क्या करते हैं इस बारी ये। क्योंकि इसकी बहन थी या भाई थी, मुझे लग तो वो पट ही रही थी माशाल्लाह से। बहरहाल जिस भाई ने पकड़ी है वो झंझोड़ों में डाल दी होगी, छोड़ी नहीं होगी वो असल में उड़ा रहे थे तो रात रह जाती, अक्सर रात रही है वापस आ गई है। फिर अब जब रात रही है तो फिर अब नहीं आई वापस। तकरीबन आया थी वो 3-4 कली की होगी थी, माल्टा सब्ज़ रंग लगे हुए उसको, पले लगे हुए फुल ठीक है। उसमें पाँव में पड़ी हुई थी सब्ज़ रंग की 15 नंबर रिंग पड़ी हुई थी मेरी। बहरहाल गई, कौन देता है जी वापस, ये बच्चे का शौक़ करे जी। ये बाजू है जी इसका, छोटे से बच्चे हैं अभी ये, बिल्कुल छोटे हैं। ये देखे जी माशाल्लाह, अगली बाजू देखे जी। खैर ये टेल है जी इसकी। ये खुश्क पंजे देखें जी, वीटों से भरे हुए। इनको नलाई दूंगा इंशाल्लाह, तो मेरा दिल काल नलाई दूँ इनको। 76 नंबर बचे हैं मेरे, 76 76 नंबर हैं जी। ये बच्चा है जी छोटा सा, देख सकते हैं आप, मेरी सी चाल भी उड़ के वे खा है। ये जी पट्टी थी, अब इसकी बहन दिखा दूँ वैष्ण। ये देखें जी माशाल्लाह से बहन का शौक़ करें। इसकी एक और बहन आ गई है, चौथी जी बहन आई है, चौथी सी निक्की जी बहन है थी वैष्ण काली नौका चाहिए। दी आखे जी, ए दूजी आखे दी माशाल्लाह जी, बेहतरीन अख। ए दी बाजू, निक्की जी बाजू है, छबर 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 ना यार छबर, निक्की जी बाजू है माशाल्लाह, बेहतरीन बाजू है जी। ए दूजी बाजू जी, बेहतरीन बाजू, शौक करो जी। 76 नंबर बचे दा, वैशी बचे दा जी। ए निक्की जी धुन बाज आह्ली गल, ए जी तरके पंजे खुशक, वो भी ए देखो जी। 76 नंबर रिंग दिखाना जी तुहानू मैं, 76 नंबर रिंग, ए तरके पंजे, ए ने जी पट्ठी मेरी, एन लगता चिटा बाज है जी। ए गई है, स्टाइल तक जी सर, स्टाइल ही अपना दे। अब मैं आपको शौक करवाऊंगा जी माशाल्लाह। ये बच्चा मैंने रोकना है, वैशी चूहा बचा है मेरा ये अब नारा या पट्टी है जो भी है, ये मैं रोक लूँगा। ये मैंने उड़ाना नहीं है, ये बड़े आंखें मल के पला है मेरे पास। अब जाके 7 से 8 झोले मरी हैं मेरे पास। ये अब माशाल्लाह नसीब हुआ है, ये इतना पहुँचा है, इतना बच्चा कोई मेरे पास नहीं हुआ अभी था इस जोड़े का। इस जोड़े ने मेरे पास इतनी झोले मारी हैं ना, जितनी झोले मारी हैं ना इसने, कम से कम भी नहीं ना मेरे हिसाब से 7 से 8 झोले मार चुका है ये जोड़ा। अब जा गई ये पला है, और ये मेरे बहुत ही हसीन कबूतर हैं जी माशाल्लाह से। ये बच्चा है, ये मैंने रोकना है, पट्टी हुई या पट्ठा हुआ मैंने रोकना है पहले फ़िलहाल, ठीक है ना। नस्ल बनाने के लिए मैंने रोकना है इसको। ये बच्चा है जी माशाल्लाह से जी, देख सकते हैं। और ये खूबसूरत बहुत होगा, बहुत ही खूबसूरत कलर है इसका, खूबसूरत बच्चा है ये मेरा। ये देखें जी, ये इसका पारा है। ये इसका दूसरा पारा है। ये इसके साथ के मैंने कम से कम भी नहीं ना ये बच्चे माशाल्लाह निकाले, ये जोड़ा। इसकी मैंने 4 से 5 झोले रोकनी है, उड़ानी नहीं है ये पारा जी इसका।
इसका स्टाइल देखे परों का माशाल्लाह, बहुत पसंद है मुझे ये बच्चा जी माशाल्लाह। ये बेहतरीन और लाजवाब बच्चा है मेरे घर का। ये बिल्कुल धूम के सेंटर में पा रहा है जी इसका। ये माशाल्लाह से ये ज़रा साफ़ हो जाए तो इसका मैं शौक़ करवाऊँगा आपको सही। ये 51 नंबर कबूतर है जी मेरे, ये उसका बच्चा, ये 51 नंबर। इसका बाप भी वैशी है, माँ भी वैशन चुई सी है। ये बच्चे की खुश्क पंजे और ये देखें नाखून। ये है जी बच्चा, इतना खूबसूरत बच्चा है जी मेरा ये माशाल्लाह से, मैं क्या बताऊँ आपको। ये बहुत पसंद है मुझे ये। अव्वल तो अल्लाह करे ये पट्ठी हो, मुझे लग तो शक्ल से पट्ठी रही है। बहरहाल पट्ठा भी हुआ तो मैंने ये रोक लेना है। चलो भी आप उतर जाओ आप। इसके बाद मैं करवाता हूँ आपको एक और लाल दाग वाला बच्चा है जी मेरा, 94 नंबर। गार का पट्ठा है माशाल्लाह से, उसका शौक़ करवाता हूँ आपको। आएगा वाह जी वाह, ये आ गया जी लाल दाग वाला बच्चा। ये लाल दाग देख रहे हैं, ये नया जोड़ा लगाया है मैंने इसके साथ। इसका बाप है ना जो सा, वो सफ़ेद सा है वैशी सा लाल दाग वाला, और जो माँ है ना इसकी माँ, वो चूई माँ है इसकी। चूई चूहे कबूतर देखे हैं आपने, वैशी चूहे वो मैंने लगाए हुए हैं। इसकी माँ वो है माशाल्लाह से, डबल और खड़ी हड्डी का बच्चा है ये। ये बाद में अभी चोंच सफ़ेद है ना इसकी, बाद में काली करेगा ये, अलिफ नौका सा बन जाएगा। ये बच्चा है जी मेरा माशाल्लाह से। ये पार का शौक़ करें जिसके, ये पार हैं जिसके, ये दूसरी साइड का पार शौक़ करें जी माशाल्लाह। ये बेचना है, उड़ाने के लिए बेचना है। ये एक सिंगल ही पला है इसका, एक मार का तो बचा है, एक ही पला है, लेकिन अभी तक इसकी माँ ने अंडे नहीं दिए दोबारा। ये टेल है जी इसकी, ये देखें जी खुश्क पंजे और नाखून देख सकते हैं आप। 94 नंबर बचा, 95 नंबर इसके दादे की रिंग है। इसका चाचा भी मेरे पास पला हुआ है। ये देखे जी लाल दाग वाला बच्चा, खूबसूरत बच्चा है ये माशाल्लाह से। अब मैं आपको अपने इलाके कबूतर ललसीरे, उनके 2 बच्चे हैं, उनका शौक़ करवाता हूँ। उनका शौक़ करें आप। ये पट्टी है एक लाखों की, ये देख सकते हैं आप। ये पार देखें ये लाखों का। छोटे से बच्चे हैं, छोटे से, लेकिन बेहतरीन बच्चे हैं ये माशाल्लाह से। ये इनकी धूम है जी। ये खुश्क पंजे देख सकते हैं आप। ये 69 नंबर जोड़ा है मेरा, उसका बच्चा है ये लाखा 69 नंबर। अब मैं इसके भाई का शौक़ कराता हूँ जो लाखा सही आया है, सही ललसीरा सा आया है उसका। आए ओए, ये जी माशाल्लाह से आ गया ललसीरा लाखा। ये बच्चे का शौक़ करें, ये 5000 का बच्चा है जी माशाल्लाह। देखने को नहीं मिलते ऐसे कबूतर। ये देखा जी है भी नारी है, ये गया भी बाप पे है ये जी माशाल्लाह से। ये इसका बाजू देखेंगे, दूसरे बाजू का शौक़ करेंगे। शानदार बच्चा है ये मेरा टेल।
खुश्क पंजे। ये जी 69 नंबर। ये ललसीरा बच्चा, ये देख रहे हैं नंगा है सारा भी नीचे से। शक्ल शक्ल और यार चलो खैर क्या हो सकता है। अभी और बच्चे भी हैं वो लेकिन मैंने अंदर पिंजरे में रखे हैं ज़रा, वो थोड़े छोटे हैं, उनका शौक़ नहीं करवाया, तो अभी इनका शौक़ करवाता हूँ पर स्टिक पे बिठा के इनको। ये जी शौक़ करें। खाकी बच्चा, ललसीरे दोनों, ये ललसीरे जोड़े के, ये वैशी जोड़े का चिड़ा बचा, फिर ये साथ खाकी बचा, ये साथ लाल दागों वाला पीली रिंग वाला, फिर ये वैशी जोड़े का सफ़ेद बचा जामनी रिंग वाला, फिर ये चूहा सा बचा, ये मेरा फेवरेट ये वाला, ये माशाल्लाह से ये देखें, ये फेवरेट बचा है मेरा, ये इन सब बच्चों में ये फेवरेट है। ये सब्ज़ गला बचा, टेडी बचा, ये छतरी वाला, फिर ये सब्ज़ गला, फिर ये कमगर बचे हैं मेरे गोल्डन के, जो बाप इनका कमगर है, माँ गोल्डन है। ये दोनों बहन भाई हैं, बहनें ही हैं बिल्कुल लग रही मुझे। ये फिर बीच में लाल दागों वाला बचा, ये छतरी वाला एक बचा जामुनी रिंग वाला, ये माल्टा रिंग है, ये मेरा माशाल्लाह से वो है वैशी बचा, और ये गोल्डन फ्रोस्पूरी की क्रास में बचा है जिनसा ये वो है। ये जी माशाल्लाह से ये मेरी पूरी कबीना है जी। इस कबीना का शौक़ करें जी, माशाल्लाह से बेहतरीन कबीना है ये देख सकते हैं आप, ये देखें जी। इसी के साथ हमें इजाज़त दें जी, नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगे जी। अल्लाह हाफिज़।